अरे भगवान! ये पागल लड़की अपने फोन के सामने प्याज के टुकड़े को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की प्याज से ढोल बजा रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने तरबूज और सिक्कों को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो यह लड़की तरबूज में सिक्के डाल रही है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने बैंगन को पास में रखकर कुछ दुर्जकार ऐसा करता है जिसे देखकर आप लोग पागल हो जाओगे। लड़की हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और लड़का भी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट में यह वाला इमोजी कर देना, और लास्ट में फाइनल रिजल्ट कुछ ऐसा।